जय आर सी एम दोस्तों। आज मैं आपको पुरानी से पुरानी खांसी का कैसे उसको ठीक किया जाता है उसका इलाज बताने जा रहा हूँ, वो भी बिना किसी डॉक्टर की दवाई के। ये सारे के सारे प्रोडक्ट आर सी एम में उपलब्ध हैं। जैसे मैं आपको पहले बता दूँ, ये राइस ब्रान ऑयल है हेल्थ गार्ड नाम से, और दूसरा इसमें आर सी एम की हल्दी है। ये जो हल्दी है ये अम्बा हल्दी है, और एक राइस ब्रान ऑयल, दूसरा आरसीएम की हल्दी, और तीसरा इसमें अपने को चाहिए 1 गिलास दूध। दोस्तों करना क्या है, इससे पुरानी से पुरानी खांसी दूर हो जाएगी। आपको चाहिए एक बर्तन। इस बर्तन में आपको ये 1 गिलास दूध डाल देना है, और इस दूध को आपको गैस पे रखना है, और इस दूध को गर्म होने के लिए रख दीजिए। इस दूध को दोस्तों गर्म होने दीजिए। मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने इस आरसीएम की हल्दी को इसमें एक प्लास्टिक के बाउल में निकाल रखा है, और हेल्थ कार्ड राइस ब्रान ऑयल को इसमें डाल रखा है डब्बे में अलग से। तो आपको मैं बताना चाहूँ दोस्त, पुरानी से पुरानी जो भी अगर किसी को बलगम की दिक्कत है या सूखी खांसी आती है, या चाहे वो खांसी 20 साल पुरानी भी क्यों ना हो, इससे वो दूर हो जाएगी। अभी इसको 1 चम्मच इसमें से हल्दी लेनी है। इस 1 चम्मच हल्दी को 1 गिलास जो दूध गर्म हो रहा है उसमें डाल देना है। अभी ये इसमें राइस ब्रान ऑयल है जो आरसीएम का हेल्थ गार्ड नाम से मिलता है। तो अभी जो हल्दी इसमें डाली है, इसको दूध के अंदर मिक्स करके इसको उबालना है। जब तक कि ये पूरी मिक्स ना हो जाए, इसको उबालते रहना है। तो इसको 5 मिनट तक इसको गर्म करते हैं। इसको जब पूरी तरह से हल्दी उबल जाए दूध में, तो इसको सुनिश्चित कर लें कि ये पूरी तरह से अच्छी तरह से घुल गई और इसमें मिल गई, अच्छी तरह से उबाले आ गए हैं इसको दूध को। फ्रेंड्स, ये दूध देखो पूरी तरह से अभी उबल चुका है। अभी गैस को बंद कर देते हैं। तो अभी इसको नीचे उतार लेंगे। नीचे उतार के इसको एक गिलास में डाल लेते हैं। अच्छी तरह से हिलाकर इसमें डालेंगे। अभी इसमें 2 या 3 चम्मच राइस ब्रान ऑयल डालना है। ये राइस ब्रान ऑयल है, इसमें से ये चम्मच थोड़ा छोटा है, तो कम से कम 2 चम्मच, ज़्यादा 3 या 4 चम्मच भी डाल सकते हैं। दोस्तों, ये पुरानी से पुरानी खांसी की दवाई का इलाज तैयार हो चुका है, वो भी बिल्कुल वेज तरीके से। पूरा आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट है, इसमें किसी प्रकार की मेडिसिन नहीं है। इसमें क्या किया दोस्त, एक हल्दी मिलाई है, राइस ब्रान ऑयल मिलाया है आरसीएम का। आरसीएम को जो हल्दी है वो अम्बा हल्दी होती है जो रोगों को दूर करती है। तो इसको लगातार आपको ये गरम गरम दूध को 5 दिन तक रात को सोते समय पीना है। तो आप 5 दिन लगातार अगर रात को सोते समय पी लेते हो, तो आपकी पुरानी से पुरानी, चाहे 10 साल पुरानी खांसी भी क्यों ना हो, वो चली जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको नई और लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहे। और ऐसे ऐसे नुस्खों से आपको डॉक्टर से छुटकारा मिल जाएगा, और आपको एलोपैथिक जो दवाइयाँ भी है नहीं खानी पड़ेंगी। जय आर सी एम। थैंक्स दोस्तों।